अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आपके हाल चाल। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज जो हमारी जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है भेड़ फार्मिंग के बारे में। तो क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं तो ये देखें भेड़ को बंदा नहला रहा है। गर्मी बहुत ज़्यादा है तो पानी भी आ चुका था तो भेड़ को ये नहला रहा है। तो आज हम भेड़ फार्मिंग के सारे राज फाश करेंगे, पूरी वीडियो देखिएगा। तो अब हम चलते हैं भेड़ फार्मिंग के फार्मर के पास, चलते हैं फार्मर क्या कहता है इसके बारे में। तो आज हम इनसे जानेंगे शीप फार्मिंग कैसे की जाती है और शीप फार्मिंग के क्या क्या फ़ायदे हैं। इसके साथ कुछ बकरियां भी मौजूद हैं, तो आइए इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपके? ठीक है। क्या कर रहे हो इधर? बकरियाँ चर रहे हैं। बकरियां और आपके साथ क्या है? कुछ भेड़ बकरियां भी इनके साथ हैं, भेड़ और बकरियां इनके साथ हैं। तो बस आज हम भी 6 मंथ के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने कैमरा उठाई और मेरा पूरा मूड बन रहा था कि हम शीप फार्मिंग पर वीडियो एक बनाएं। तो व्यूअर्स यहाँ पर देखें, ये जो शीप से जो चराई कर रही हैं वो चराई वाली ज़मीन में कुछ भी नहीं है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। ये हल्का हल्का सा चारा है, वो भी ये भेड़ जो है यहाँ से जो जड़ें वो भी खा जा रही हैं। इसको चेक करें, यहाँ पर कुछ भी नहीं है लेकिन ये फिर भी चराई कर रही हैं। ये है गांव का मज़ा, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं, अभी बारिश भी नहीं हुई है तो फ़िलहाल घास भी नहीं है, उसमें भी चराई ज़बरदस्त कर रही हैं। तो भेड़ फार्मिंग जहाँ पर घास नहीं है, आपके पास खुश्क साली है, वहाँ पर भी भेड़ फार्मिंग कामयाब है। तो ये भेड़ें देखें और इसके फार्मर से भी आप गुफ्तगू करते हैं। और इसमें मिक्स में जो बकरियां भी हैं लेकिन भेड़ भी हैं। ये देखें बस यहाँ पर ये बकरियां और भेड़ साथ में चराई कर रही हैं और चारा आपके पास कम हो तो भी ये सरवाइव कर सकती हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इतना ज़्यादा घास भी नहीं है, ये घास भी कम खाती हैं। और चराई में भी कि अगर आप गांव में कहीं पर भी लेकर इसको जाएंगे तो वो चराई करके आप घर में इसको छोड़ दें तो भी काम चल जाएगा। ये तो आइए हम फार्मर से इसके साथ बात करते हैं, जो इसने बचपन से लेकर अपनी अभी छोटी सी जवानी तक का सफ़र इनसे पूछेंगे। एक इसने भेड़ से स्टार्ट किया था और अब इनसे पूछताछ करते हैं कितनी इसने भेड़ें इकट्ठी कर ली हैं और इसको कितना ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है और क्या क्या प्रोसेस हो रहा है, कितनी इसने ब्रीड खरीदी थी। या ब्रीडर आपका कहाँ है? ब्रीडर आपका कहाँ है? ब्रीडर जो वो होता है ना बकरे जैसा ब्रीडर, वो कहाँ है? घेटा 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 भी लेके गए दूसरे वालर के लिए। तो आपके पास कितनी भेड़ें हैं? उनके पास 30। यहाँ पर बैठे, यहाँ पर बैठे, हम आपका इंटरव्यू करते हैं ना अच्छे नमूने से, क्योंकि ये है, इधर आओ इधर आओ। तो तुम्हारे पास इस वक्त कितनी भेड़ें हैं? 30 भेड़िया है। 30 30 भेड़ियाँ हैं। अच्छा, आपने स्टार्ट कितनी भेड़ियों से किया था? 5 भेड़ियों से। 5 भेड़ियों से। हाँ। तो ये बच्चे कितने देती हैं? बच्चे को 2 देती है, को 1 देती है। कोई 1 देती है, कोई 2 देती है। हाँ। अच्छा, जो ब्रीडर मैंने आपको पहले मैं बता रहा था वो आपको कहाँ से, गाँव से लेकर आते हैं? पीढ़ी से लेके आते। पीढ़ी से लेकर आते हैं। वो ब्रीडर कितने में आता है तकरीबन, किस रेंज में कीमत उसकी क्या होती है? 40 की 50 तक होती है। अच्छा, तो ये मुझे आप क्या मशवरा दोगे और मेरे व्यूवर्स को क्या मशवरा दोगे कि भेड़ फार्मिंग करनी चाहिए या बकरी की फार्मिंग करनी चाहिए? भेड़ फार्मिंग करोगे? भेड़ फार्मिंग करनी चाहिए। हाँ। अच्छा, तो भेड़ फार्मिंग ये भी मैंने सुना है कि साल में 2 बार सोती है, क्या 2 बार बच्चे देती है? ये बात सच्ची है या झूठ है? सच्ची बात है। सच्ची बात है। आपके पास कितने बार ये तकरीबन गबन हुई थी? साल में 2 चक्कर व्यायाम थे। साल में 2 चक्कर इसने आपको बच्चे दिए। अच्छा, तो अगर अब इसकी खर्चे की बात करते हैं तो इस पर खर्चा तकरीबन गांव में हमारे में चराई तो फ्री में है और इसका खर्चा ज़ीरो से ज़ीरो है मेरी नज़र में, क्योंकि हमारी गांव में चारा अपना होता है और वैक्सीन जो होती है वो तो बस 200-300 रुपए की वैक्सीन आती है, वो तो कोई बात ही नहीं है। और इसका क्या ही खर्चा है, खर्चा कोई भी नहीं है। इसमें फ़ायदा बहुत ज़्यादा है, बकरी के निस्बत इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। बकरी को घास ज़्यादा चाहिए, इसको घास कम चाहिए क्योंकि ये जड़ें भी खा जाती हैं। तो मेरी नज़र में भेड़ फार्मिंग हमारे गांव के लिहाज से, हमारा थर का एरिया है तो गांव में भेड़ फार्मिंग कामयाब है। बकरी भी रख सकते हैं लेकिन बकरी के लिए चारा चाहिए, उसके लिए जंतर और लूसन ये काश्त करनी पड़ती हैं। तो ये फार्मर के साथ आपने जो हमारी गुफ्तगू थी थोड़ी बहुत, हमने उससे इन्फॉर्मेशन ली जो इसने तकरीबन बचपन से ये भेड़ें रखी हुई थी। तो तकरीबन इसका जो बच्चा होता है
वो भी तकरीबन अच्छी कीमत में सेल होता है। तकरीबन इसकी खुद की जो कीमत है वो तकरीबन 20 से 18-20 हज़ार के दरमियान में होती है। तो साल में ये 2 बार गबन होती है, क्योंकि अगर एक बार में 2 बच्चे दे जाएँ तो साल में ये 4 बच्चे भी दे सकती हैं। तो 4 बच्चों की कीमत आप लगा लें कि कितनी ज़्यादा बनती है। अगर ये आपके पास 10, 20, 30 भेड़ें हों तो आप अंदाज़ा खुद ही लगा सकते हैं इसकी अर्निंग और इसकी क्या ही बचत हो सकती है। तो अब इंशाल्लाह डेली की बुनियाद पर आपको ऐसी और मज़ेदार वीडियोस मिलती रहेंगी। इंशाल्लाह हमारी जो नेक्स्ट वीडियो होने वाली है वो होने वाली है बकरी गबन जो टेस्ट करते हैं वो देसी तरीके से, वो उसमें आपको बहुत तरीक़ेकार बताऊंगा, दिखाऊंगा कि टेस्ट कुदरती तौर पर हम बंदा घर में कैसे कर सकता है। तो अगली वीडियो हमारी उस पर होगी। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। मुझसे कोई भी अगर इसमें गलती हो गई है या कोई क्वेश्चन रह गया तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। मुझसे कोई भी गलतियाँ हो गई तो वो मुझे बताएं, मैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में वो तकरीबन सारी सुधार दूंगा इंशाल्लाह। तो मिलेंगे इंशाल्लाह नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ इंशाल्लाह।